दोस्तों नमस्कार। देखिए, कोई भी वीडियो तैयार करने के लिए सिर्फ शूटिंग की ज़रूरी नहीं होती, उसके पीछे बहुत मेहनत करना पड़ती है। उसके बाद डबिंग होती है। अब देखिए हमारे यहाँ पर जो एडिटर हैं संचित भैया, अभी एक साउंड यहाँ पर बना रहे हैं, वॉइस ओवर ले रहे हैं, वॉइस ओवर नहीं, साउंड इफेक्ट ले रहे हैं। और ये साउंड इफेक्ट इस सीन के लिए दिया जा रहा है जो ये यहाँ पर चल रहा है। ये जो, हाँ बोलो ना, ये देखिए यहाँ पर ये साउंड इफेक्ट, यहाँ ये जो चाय की तपेली आपको दिखाई दे रही है। हाँ, अब ये पूरा म्यूट है अभी, और इस पे एक एक चीज का अभी जो है यहाँ पर वो डाला जाएगा, वीडियो से साउंड से निकाला जाएगा। कुछ जो हाईवे के सीन है वो हाईवे पे जाके हमारा जो जूम एच, चलिए अभी फिलहाल क्लोज करते हैं और ऐसे वीडियो आपको और बताते रहेंगे कि कैसे हम लोग स्टूडियो में फाले निकालते हैं, कैसे साउंड इफेक्ट निकालते हैं और अलग अलग सीन को क्रिएट करते हैं। एक सीन को क्रिएट करने में 8 से 10 वॉइस ओवर लगते हैं, इफेक्ट लगते हैं। तो चलिए और बाद में बात करते हैं।